भारत और दक्षिण अफ्रीका के बीच जब भी धर्मशाला में मैच होता है, बारिश का छाया जरूर होता है। इससे पहले भी सितंबर 2019 में दोनों टीमों के बीच T20 में टक्कर हुई थी, जहां बारिश के कारण मैच को रद्द कर दिया गया था। ऐसे में आज के मैच पर भी बारिश का साया है और धर्मशाला में मैच शुरू होने से पहले ही बारिश शुरू हो चुकी है, जिसकी वजह से खेल रुका हुआ है। बता दें कि धर्मशाला में मैच 50-50 ओवरों का है और अगर बारिश होती रही तो मैच को कम ओवरों का कर दिया जाएगा या फिर मैच को पूरी तरह से रद्द कर दिया जाएगा। दोनों टीमों ने जब अपना अभ्यास सेशन खत्म किया तभी HPCA स्टेडियम में बारिश आने लगी। उसके बाद ग्राउंड स्टाफ को पूरे मैदान पर कवर्स डालने पड़े। भारतीय टीम न्यूजीलैंड के सीरीज से हार कर आई है। ऐसे में टीम इंडिया पर ज़्यादा दबाव है। भुवनेश्वर कुमार ने मैच से पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान कहा है कि भले ही हम न्यूजीलैंड में हार गए हों, लेकिन हमारा टारगेट फिलहाल दक्षिण अफ्रीका के खिलाफ सीरीज जीतना है। बता दें कि इस मैच पर वायरस का भी असर छाया हुआ है। ऐसे में BCCI ने टीम इंडिया को वायरस से बचने के लिए कुछ जरूरी निर्देश दिए हैं, जिसे सभी खिलाड़ियों को पालन करना है। द डेली न्यूज रूम की रिपोर्ट।